बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। बाज़ दफ़ा एक छोटी सी आदत हमें डिसग्रेस कर देती है, हमारे बस में नहीं होता पर हो जाती है। अब आई डोंट नो आप खराटे लेते हो कि नहीं लेते। लड़कियाँ खराटे लें तो बहुत बुरी लगती हैं, मर्द खराटे लें तो आमतौर पे नोन है कि खराटे लेते हैं। मर्द जब खराटा ले या बड़ा सारा फुल स्कोप का खराटा ले तो भी बेचारे कान में उंगलियाँ डाल लेगी, सर पे तकिया रख लेगी। पर अगर ख़ातून ये करे तो वो मर्द के लिए नाकाबिले बर्दाश्त होता है। मैंने घरों में फसाद पड़ते, लड़ाई होते और फिर ज़ाहिर तानो तान होते देखा। अभी ख़ातून ने जो सवाल भेजा है, रूबी ने, उसने कहा कि मेरे खराटों में मेरा क्या कसूर, मेरे मियाँ ने खराटों से तंग आके मुझे डिवोर्स कर दिया है। ख़ातिन हज़रात, आप ये सुनेंगे तो ज़ाहिर आपको मुस्कुराएंगे कि भला ये क्या वजह हुई, लेकिन सोचिए कि इस एक ज़ालिम खराटे ने उनकी ज़िंदगी तो बर्बाद कर दी। तो पहले इसके कि आप में से कोई प्यारों, दोस्तों, अजीज़ों किसी को ये मसला पेश आए, उसकी 2-3 चीज़ें हम जान लेंगे कि ये खराटे होते क्यों हैं और क्या इनका इलाज हो सकता है कि नहीं। पर उससे पहले 2 सवाल। एक शाहीना हुसैन का है, वो कहती है सर मेरे पेरेंट्स नहीं हैं, वो बहुत प्रॉपर्टी छोड़ के फौत हुए, मगर भाइयों ने मुझे कुछ नहीं दिया। मेरे पास कुछ ज्वेलरी है वालदा की, मेरा जी चाहता है कि मैं जाके उनके मुंह पे मारूं कि ये भी रख लो। मैं बहुत गरीब हूँ, किराए के मकान में हूँ, उनको ज़रा शर्म नहीं आती, क्या मैं उनसे लड़ूं या क्या करूं। शाहीना बीबी, इस मामले में इंसानों के दिल बहुत छोटे हैं और दूसरे के हिस्से पे, दूसरे के रिस्क पे उनकी निगाह ज़रूर होती है। ख़ुद चाहे वो करोड़ों अरबों के हों, आपके चंद लाख भी उनको चुभते हैं। सगे भाई हों, उनके साथ भी ये होता है। इसीलिए मेरे रब ने, मेरे मेहरबान रब ने आपकी और मेरी सहूलत के लिए कानून विरासत बनाया, ताकि अगर ये सारे नाइंसाफ़ी पे तुल जाएं, ये याद रखिएगा, पूरा मुल्क नाइंसाफ़ी पे तुल जाए और बहनों को हिस्सा ना दे और अपनी माओ को हिस्सा ना दे और बेटियों को हिस्सा ना दे, तो उन सब के एक तरफ होने से कानून नहीं बदलेगा। वो रब की मंशा है, वो उसकी मर्ज़ी है, वो उसकी पसंद है, सो उसको फॉलो करना पड़ेगा। पाकिस्तान का जो अपना कानून है वो भी आपके साथ है। सिंपल किसी वकील को कीजिए, 10-15 हज़ार उसको दीजिए, थोड़े पैसे दीजिएगा, ज़्यादा ना दीजिएगा, आधे दीजिएगा, बाकी केस चलने के साथ साथ। और विरासत के लिए आप अपील कर दीजिए, केस कर दीजिए। ये जब भी विरासत माँ और बाप की दर्ज वहाँ से इंतकाल होगा तो ये लाजिम है कि बहनों और भाइयों दोनों के नाम होगा। जो भी फैमिली ट्री में नाम होते हैं उनके नाम पे होगा। तो फैमिली ट्री में तो आप होंगे, आपके पास डेथ सर्टिफिकेट होना चाहिए और नादरा से एक फैमिली ट्री ले लीजिए, तो फिर आप आराम से कोर्ट में ये जा सकते हैं। किसी खातून को कर लीजिए, किसी ऐसे वकील को कीजिए जो उनसे ना जाकर मिल जाए, क्योंकि ये भी छोटे शहरों में बहुत बड़ा मसला है। हाफिज़ अफजल नाम है और पूछा है उन्होंने कि सर प्लीज़ इस मामले में ज़रूर वीडियो बनाइए कि वालिदैन को वफ़ात से पहले अपनी जायदाद तकसीम कर देनी चाहिए, अगर हाँ तो क्यों और ना तो क्यों। जायदाद के मामले में बहुत मसाइल पैदा होते हैं। आप सब, पहली बात तो यह है कि हदीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी जान, माल, आन सब उन पे कुर्बान, उन्होंने फरमाया कि मर्दों पे कोई शब ऐसी ना गुज़रे कि जिसमें उन्होंने अपनी जायदाद की या विरासत की तकसीम की वसीयत ना कर दी हो। ये इतनी क्लियर रहनुमाई है। हम जो कि जब नहीं मानते तो दिक्कत होती है, ज़मीन वहीं रह जाती है, जायदाद वहीं रह जाती है, बहन भाई आपस में लड़ लड़ कर जानवरों की तरह टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। और वो ज़मीन जो माँ बाप ने सोचा होता है कि बड़े भाई को मिल जाए या छोटे भाई को मिल जाए, मुझे डर लगता है कि अल्लाह के यहाँ उनके लिए मसाइल पैदा होगा कि तुम नाइंसाफ़ी करके आए हो। ज़मीन एक ही जगह रहे, एक ही ख़ानदान में रहे, बेटों में रहे, ये कौन सा फ़लसफ़ा है। उस घर में आपकी मर्ज़ी के बिना बहन पैदा हुई, मर्ज़ी के बिना बेटी पैदा हुई, रब ने अपनी मर्ज़ी से भेजी तो उसका रिस्क भी भेजा, उसकी इज़्ज़त भी भेजी, उसके रिश्ते भी भेजे और जायदाद भी उसको जानी जानी है। जितने लोग ये जुल्म करते हैं, बहनों को इमोशनली ब्लैकमेल करके अपने नाम लिखवा लेते हैं, मुझे ये कभी पसंद नहीं आया। नहीं करना चाहिए, उनको उनका हिस्सा देना चाहिए। वो आपसे रूठी हुई हों, वो आपसे ना बोलती हों, उनके मियाँ आपको ज़हर लगते हों, उनके बच्चे काले पीले हों, ये सब बिल्कुल ज़िमनी बातें हैं। असल बात रब का मंशा, रब की मर्ज़ी, उसका हुक्म है, उसको मानने की नीयत होगी तो यकीन माने जितनी दोगे उससे ज़्यादा आपके पास आ जाएगी। पर अगर आप उनका हिस्सा खा जाओगे तो जो सज़ा आपको मिलेगी उसका तो आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते।
हदीस के अल्फाज है, अपने पास से नहीं कह रहा, कि वो जो तुम किसी का हक इस्तेहकाक छीनोगे, ज़मीन का वो टुकड़ा क़यामत के दिन तुम्हारे गले में तौक बना के, तौक कहते हैं यहाँ पहना दिया जाएगा और आपको वो उठाना पड़ेगा, नहीं उठेगा वापसी। उस वक्त रोएंगे, उस वक्त सबके सामने बेइज्जत होंगे और पशेमान होंगे, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है अपनी ज़िंदगी में। अच्छा, कुछ लोगों को ये बहुत मर्ज़ है, सगे भाइयों को, कि अपने भाइयों का और बहनों का हिस्सा नहीं देते और टरखाने के लिए ये कहते हैं कि जब हमारे बच्चे बड़े होंगे, तुम्हारे बच्चे बड़े होंगे, कर लेंगे। गलत है, गलत है। वो बच्चे आपको भी गालियां देंगे और ज़ाहिर इंसाफ नहीं करेंगे तो आपकी कब्र भी तंग होगी और आप वहाँ भी तंग। किन के लिए कर रहे हो? जिनके लिए किए बिना आप, अगर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ आपको याद हो कि उनकी बेटी ने उनसे कुछ मांगा था और उन्होंने उस पर कहा था कि मैं खलीफा हूँ, तुम्हें दिला सकता हूँ, लेकिन तुम मुझे ये बताओ कि क्या तुम चाहोगी कि तुम्हें मैं ये खुशी या लज्जत दे दूँ और उसके बदले में तेरा बाप आग में जले? तो बेटी ने क्या कहा होगा? उनकी बीवी खलीफा की बहन, उनकी बीवी खलीफा की बेटी, उनकी बीवी खलीफा की बीवी, इतने बड़े ख़ानदान की थी वो। लेकिन अब देखें, उनको फौत हुए भी 1400 साल तो हो गए होंगे। उनका नाम 5वें खलीफा राशिद के तौर पे लिया जाता है। उनके बारे में कहा जाता है कि सबसे वो पहले आदमी थे जिन्होंने, जितने भाइयों ने, जितने बापों ने अपनी बेटियों की, बाकी लोगों की विरासतें और जागीरें छीनी हुई थी, उन्होंने सबको वापस कराई। इसीलिए उनका अपना ख़ानदान में उनके ख़िलाफ़ हो गया था, लेकिन जो कारनामा उनका था वो तो ज़ाहिर रहती दुनिया तक वो उनके साथ रहेगा। ओके जी, अब आते हैं खराटों की वजह से ज़िंदगी क्यों ख़राब होती है। तो ए प्यारो, खराटे 2-3 वजह से आते हैं। खराटे आपके सोने के स्टाइल की वजह से। अगर आप लड़की हो और बिल्कुल सीधे सोते हो तो नहीं सोना चाहिए। सुन्नत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं गाल के नीचे ये हाथ लेके यूँ करवट के बल सोते थे, उसमें खराटे नहीं आते। नंबर 1। नंबर 2, अगर आपका मोटापा है और जगह जगह आपके टायर्स बने हुए हैं तो भी खराटे आएंगे और ज़ोर से आएंगे। इस खराटों को रोकने के लिए आपको अपना मोटापा कम करना होगा। तीसरा, अगर आप खराटों में बेबस हो जाते हैं तो आपका नाक भी उसकी वजह हो सकता है। नाक की हड्डी ये बड़ी हो सकती है, आपके नाक की तकलीफ़ हो सकती है, आपके गले की खराश वजह हो सकती है। चौथा, ये जो नाक में तकलीफ़ हो और आपको सांस ठीक से इनहेल करने, एक्सेल करने में दिक्कत हो तो फ़ौरन डॉक्टर को दिखाना चाहिए। ये आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बर्बाद कर देगा। यूरोप में और जो तरक्की याफ्ता लोग हैं, इन्होंने तो ये भी किया कि कुछ ख़ास टेक्निक ये लड़ाई है, जैसे ये रबर बैंड होते हैं तो यहाँ से लेके यहाँ तक, तो उनका मुंह उससे जबरन बंद हो जाता है। और चूँकि मुंह खोल के जो खराटे हैं वो थोड़े और ज़्यादा हौलनाक होते हैं, ज़्यादा डराते हैं, और जो साथ लेटा हुआ हो वो आपकी खूबसूरती भी नहीं देख पाता। मुझे कभी कभी मुख्तलिफ़ दुनिया के एयरपोर्ट्स पे बड़े खूबसूरत लोगों को, मारूफ लोगों को सोफ़ों पे टेक लगाए बैठे इंतज़ार करते, पर जब वो मुंह खोल के खर खर कर रहे होते हैं तो सारे लोग आसपास वाले देखते हैं, मुस्कुराते हैं, पर उनको नहीं पता चलता। अच्छा, मर्द वैसे भी थोड़ा ढीठ प्रूफ है, इनको बहुत अपने बारे में बताएं भी तो उन्हें बहुत एहसास नहीं होता, चूँकि उसे थ्रेट नहीं होती, पर औरत को तो थ्रेट है। और जब आपको किसी वजह से लगे कि आप मुल्ज़िम बन जाओगे तो ज़ाहिर एहतियात कर लेनी चाहिए। इसमें कोई ज़िद थोड़ी है। अक्लमंदी ये होती है कि जो कमी कजी हो उसको बंदा दूर कर लेता है। तो खराटों को, वैसे होम्योपैथिक वालों के पास भी इनका कोई इलाज होता है और इसको ज़रूर एड्रेस करना चाहिए। खुराक से ठीक हो जाएगा, वज़न कम करने से ठीक हो जाएगा, नाक का ट्रीटमेंट करने से ठीक हो जाएगा, बाज़ हड्डी आपकी थोड़ी तराशनी पड़ती है उससे ठीक हो जाता है, गले की आपकी ख़राबी हो इससे ठीक हो जाता है, और सबसे अहम ये कि आपका जो सोने का स्टाइल है उससे भी ठीक हो जाता है। ख़ातिन हज़रात, ये जो दानाई है, ये जो विज़डम है, फोक विज़डम ख़ास तौर पे, ये बड़ी कमाल की चीज़ होती है। खराटे चूँकि आज की नस्ल के नहीं हैं, पहले भी तो होते थे, पर पहले लोग इसको और तरह से लेते थे। अभी वाले हर बात पे टची हो जाते हैं, तो जिस बात पे टची हो उसको ज़रूर एड्रेस करना चाहिए। पंजाबी में कहते हैं कि रुस्से नूं मनाइए ना तो फटे नूं सवाइए ना, तो गल नहीं हो बनदी मौलिया। ये मौलिया मैंने अपने पास से लगा दिया, ये उस मुहावरे के अंदर नहीं है। इनफैक्ट जब भी कोई मसला हो तो मसले को एड्रेस करना चाहिए। मसले को एड्रेस करेंगे
तो बढ़ता नहीं है, छोटा हो जाता है, कम हो जाता है। हम ऐसे शेर के बच्चे हैं कि मसला लेके मसला करते रहते हैं और उसकी गर्दान करने में वक्त ज़ाया कर देते हैं, उसका हल नहीं निकालते। हल निकालने की जो मेंटालिटी है ये आपकी खुशी का बायस बनती है, राहत का बायस बनती है, दूसरे को भी सुकून पहुंचाती है। अख्तर अब्बास को इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।